सो हेलो भाई, कैसे हो आप लोग? आई होप आप सभी अच्छे होंगे। सो भाई ये गाड़ी अपने सामने अल्टो की 800, जो कि अभी फिलहाल कंपनी ने डिसकंटिन्यू कर दी है। भाई ये गाड़ी अब नई आपको नहीं मिल सकती। अगर आप इस गाड़ी को आप लेना चाहते हो अल्टो को, मतलब अल्टो आपको मिलेगी, लेकिन ये गाड़ी नहीं मिलेगी जो आपको सामने स्क्रीन पे दिख रही है। अब मिलेगी भाई वो कुछ इस तरीके की गाड़ी आ रही है। सो भाई ये गाड़ी इतनी अच्छी थी, मतलब कि ये अल्टो भाई एक लेजेंड का आ रहा है, आपको सभी को पता है। कहीं जहाँ पे भाई अपनी स्कॉर्पियो वगैरह फंस जाया करती थी ना, वहाँ पे भाई ये अल्टो चलती थी। अब पहाड़ वगैरह पे देख लो, अपने कहीं भी देख सकते हो, तो सब जगह आपको ये अल्टो देगी। सो भाई अभी इसी गाड़ी के बारे में बात करेंगे। और एक जो चीज़ जिसकी काफ़ी सारे मतलब कमेंट्स वगैरह आते हैं भाई मेरी वीडियोज़ पे, वो आप यहाँ पे देख सकते हो कि भाई इसको लॉक या अनलॉक करते हैं ना, तो इसमें साउंड नहीं आता कुछ भी। अब आप देख सकते हो कुछ ऐसी चाबी मिलती है, 2 बटन है इस पर, लॉक और अनलॉक के। जब हम गाड़ी को लॉक करते हैं अनलॉक करते हैं तो भाई इसमें कोई आवाज़ नहीं आती, नहीं हॉर्न वगैरह, नहीं कुछ सारे, मतलब कुछ है नहीं इसमें। सिंपल अपना लॉक अनलॉक वैसे ही होती है, बस ये लाइट अपनी जलती है जो आपकी ये लाइट्स है, और इसमें भाई आवाज़ नहीं आती। तो उसके बारे में बात करेंगे। आपकी गाड़ियों में भाई आ सकती है आवाज़। उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हो, चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया, तो भाई इस बटन को दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लो और वीडियो को कर दो लाइक। सो भाई इस बारे में मैं आपको बताता हूँ कि क्या सीन है। तो भाई हमने ली थी ये गाड़ी, उसके बाद इसकी मिली थी हमें एक चाबी, जो मैंने आपको दिखा दी कैसी है। तो भाई लॉक या अनलॉक करते हैं इस गाड़ी को, तो उसमें कोई भी अपना साउंड नहीं आता, मतलब सिर्फ आपकी पार्किंग लाइट जलती है और लॉक और अनलॉक हो जाती है गाड़ी, लेकिन कोई आवाज़ नहीं आती जैसे सायरन की आया करती है भाई गाड़ियों में। तो भाई हमने वहाँ पे पूछा था 1-2 दुकानों पे, तो वो बोल रहे थे कि भाई इसमें नहीं आएगी आवाज़ और आता ही नहीं है, मतलब वो सिस्टम। तो भाई मैंने उसके ऊपर ऐसी वीडियो बना दी, मैंने भाई आती नहीं है, ये चीज़ हमने पता करा ली, इसमें आवाज़ आती नहीं है, अपना आप लगवा भी नहीं सकते बाहर से। तो भाई उस वीडियो पे काफ़ी लोगों के कमेंट आए कि भाई आवाज़ इसमें लग जाती है, इसमें भाई सायरन लगवाना पड़ता है, मतलब सायरन बाहर से आके लगेगा। उसका मैं आपको प्राइसिंग वगैरह भी बताऊँगा कितने तक का लगता है वो। और अपना जो सेंटर लॉकिंग जो सिस्टम है ना भाई, इसे चेंज करवाना पड़ता है इसे, ठीक है। सो उसे करवाना पड़ेगा भाई। उसके बाद इसमें सायरन डलता है एक बाहर से, मतलब आके सायरन डलता है, वो भी भाई अल्टो का ही होना चाहिए, तो वो डलता है। उसके बाद में भाई अपने लॉक और अनलॉक करने पे अपनी गाड़ी में आवाज़ आ जाती है 100% भाई, कई भाइयों ने बताया मुझे। सो भाई अगर आपको भी अपनी गाड़ी में लॉक या अनलॉक बटन दबाने पे आवाज़ चाहिए अपना सायरन की, तो भाई आपको 2 से 2,500 रुपये खर्च करने पड़ेंगे और आपका काम हो जाएगा, कोई भी उसमें दिक्कत नहीं है। यही थी अपनी वीडियो, एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन जो कि मैंने आप लोगों को बता दी। तो भाई यहाँ तक वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। अगर भाई वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें और इस बटन को दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर दो। थैंक यू सो मच।